कि बच्चा तो बिल्कुल पाक पैदा हो गया। हाँ ठीक है। हाँ हुण बीमारियां तुसीं खुद लाणियां ने, हुण खुराक दी भी तुसां खुद लाणी, हुण माहौल दी भी तुसां खुद लाणी, ओहदी रैश कैसी तुसीं बनांदे हो, उसनूं खुराक की देंदे हो। जिस बंदे ने काश्तकारी अपनी सीख ली वो फार्मिंग च कामयाब। कुछ बंदियां दी अपनी गलती हुंदी है ते बाद च इस कारोबार नूं रिजैक्ट कर दिंदे ने। कोई भी कारोबार कोई नवा बंदा इस फार्मिंग नूं स्टार्ट करना चाहे तो तुहाडा उहदे बारे की मशवरा है? जी बड़ा ज़बरदस्त तुहाडा सवाल है, मैंने बड़ा पसंद आया तुहाडा ये सवाल। 2 किलोमीटर बारिश होगी, आवाज़ नमी आ गई, बकरी हेठ दुध काम हो गया। बकरी किधरे परेशान होगी, किसी जानवर ने खाण नहीं दिता, बकरी हेठ दुध काम हो गया। बकरी की पसंद दी असां कोई चीज़ पा दी या वंडा कट्ठा होते मुँह अगे डिग पिया, उन्हें ज़्यादा इनटेक कर ली, दुध ज़्यादा हो गया। इंसान हो, मुसलमान हो और बकरियों के बारे में नॉलेज ना हो या इनसे प्यार ना हो, ये बात कभी तौर पे दुरुस्त नहीं है। इस वक्त बिन शफीक फार्म पे मैं खड़ा हूँ और मेरे साथ पेंडू गोट फार्म के ऑनर मौजूद हैं और इन्होंने सोशल मीडिया पे अपने तरफ से अपने पॉइंट ऑफ व्यू से साबित किया कि गोट फार्मिंग कैसे की जाती है। ये फार्म अल्हम्दुलिल्लाह हर साल 20 से 25 लाख की ब्रीड दे रहा है और इनका कहना है कि एक बकरी का एक दिन का 150 से मैक्सिमम 200 रुपये खर्चा है सिर्फ। और आज की वीडियो आप के लिए और बिलखसूस बकरी फार्मिंग करने वालों के लिए और गॉड लवर के लिए बड़ी इंफॉर्मेटिव होने जा रही है कि आप अच्छी ब्रीड कैसे सिलेक्शन कर सकते हैं, ब्रीड को कैसे पाल सकते हैं, ब्रीड कैसे बना सकते हैं और इस फार्मिंग का छोटे लेवल से कैसे आगाज कर सकते हैं। वीडियो में लास्ट तक आपने हमारे साथ रहना है। सर जी मेरे वेखण वाले जियां नूं अपना तारुफ करवाओ। सर जी नाम मुन्ना पेंडू है, तकरीबन ही बंदे वाकफ ही ने, फेस टू फेस भी मुलाकात है काफ़ी बंदियां नाल ते जिला मंडी बहाउलदीन तो मेरा तलक है। फिल वक्त असीं फैसलाबाद दे विच बिन शफीक फार्म दे नाल साडी अटैचमेंट है, टीम वर्क असीं बने आ, तकरीबन इहदे नाल टीम दे नाल असीं चलने आ, कुछ वो सपोर्ट करदे ने, कुछ मैं करना, इस तरह साडा एक निज़ाम चलदा। अच्छा सर जी ये दसो कि आसान लफ्ज़ां दे नाल गॉड फार्मिंग बकरी फार्मिंग किन्ना क औखा काम है, किन्ना क सौखा काम आ ते किन्ना क इस फार्मिंग दे अंदर पोटेंशियल आ? भाईजान बकरी की जी फार्मिंग का काम है ना, जेड़े बंदे ते कुछ बंदियां दी अपनी गलती होंदी है ते बाद च इस कारोबार नूं रिजैक्ट कर देंगे। कोई भी कारोबार है, खास करके बकरियां का मैं स्पैशल कहना, बंदे कहते हैं जी लॉस वाला बिजनेस है, ये बिजनेस ना किया जाए जी, बड़ा लॉस हो जाता है। लॉस जी हमेशा इंसान की अपनी गलती होंदी है। सही गल है। ठीक है, इंसान अपनी गलतियां छोटियां नहीं दसदा, लेकिन इस बिजनेस नूं आखदा जी फ्लॉप हो गया, माड़ा आख छड्डदा, माड़ा कह दिंदा। ये नहीं कहता कि यार मैं खुद सोचा कि मैं टाइम कितना दिता सी। बिल्कुल बहुत हिसास जानवर है। देखो जी माशाल्लाह 70 तो 75 जानवर खड़ा है, बच्चा खड़ा है। सुबह उठदे कुछ ना कुछ तुसीं अगर इन्हां तुसीं देखना नहीं ना तो तुहाडे वास्ते परेशानी है। बिल्कुल जी, जानवर लम्मा पिया तुहानूं लम्मी नहीं तो फिर लास ही होना है। बिल्कुल इस वास्ते सब तो पहला काम है उठदे साल शायद तुसीं अगर नमाज रोज़ा करो, उस तो बाद सब तो पहला तुहाडा काम एक जानवर नूं परखना, देखना। मैं कहना देखना कि किस तरह लॉस हो जाता है। अच्छा मुन्ना भाई हुण मेरे वेखण वालिਆਂ ਨੂੰ ਇਹ ਦੱਸੋ कि तुसीं इस फार्मिंग ਨੂੰ किन्ने जानवरों तो स्टार्ट कीता सी ते हर साल तुहाडी किन्नी नवीं ब्रीड आ जांदी आ ते तुहाडे इस बिजनेस की करदे जे, इस फार्म चों किवें रेवेन्यू इकट्ठा करदे जे? देखो जी जेड़े 3 साल फार्मिंग सारे बंदे पता है कि हर बंदा कहता 3 साल, लेकिन मैं कहना कि जिस बंदे ने फार्मिंग करनी हो अपने माइंड दे विच 5 साल रखे तो फिर खुश रवेदा। अगर वो साल रख के तो लांग होवेदा तो परेशान हो जाए। इस वास्ते कम से कम घटो घट भी अपने माइंड च रखे कि मैं 5 साल इस चो मैंने समझ नहीं आमनी। क्यों छोटियां गलतियां होंदियां ने, जेड़ा गलत गाइड करने वाला मिल जाता है, सान अच्छा गाइड करने वाला बंदा नहीं मिलता। कोई साडी परचेजिंग दी गलतियां होंदियां ने, कोई साडी मिस मैनेजमेंट दी गलतियां होंदियां ने। टोटल गलतियां रला के असीं 3.5-4 साल जाके कवर करने आ। उस तो बाद जाके सानूं पता लगता कि हुण असीं किस मॉडल ते काम करना है। सही है। और बकरी फार्म नूं हमेशा तो वैसे मॉडल च लियांदा जाएगा तो बड़ा प्रॉफिट चाहो दे, वरना अगर तुसीं शौक करो तो 3 साल बाद वो भी खत्म हो जाएगा। अच्छा तुसीं दसो कि तुसीं इहदे विचों हुण 4 साल दे इस पीरियड दे विच हुण तुहाडी तरतीब किस तरह जा रही है, इहनूं किस तरह मैनेज कर रहे जे, किन्ने खर्चे दे विच चला रहे जे ते सालाना खर्चा किवें पूरा कर रहे जी? सालाना खर्चा जी असीं कुछ साडे घर दे बकरे हुंदे ने, कुछ असीं बाहरों परचेज करने आ, रोजी साडी अलहमदुलिल्लाह बन जाती है, फार्म साडा सिस्टम चल जाता है। बाकी जी अगर बंदा फार्मिंग करता है ना तो सब तो पहला मेरा उहदे अगे रिक्वेस्ट है कि यार सब तो पहले ज़राअत दा सीखे, काश्तकारी। जिस बंदे ने काश्तकारी अपनी सीख ली वो फार्मिंग च कामयाब है। सही। अगर मुल खरीद के तुसीं हर चीज़ पाओ दे, रात नूं चीज़ लैण जाइदा होर रेट है, मॉर्निंग च होर रेट है, बंदा डिस्टर्ब होंदा। उन्हें कैलकुलेशन अपनी साल दी कीती होंदी है, रेट जेड़े नो दिन दे बाद चढ़ रहे हैं, इस वास्ते वो परेशान हो जाता और कोशिश करता कि मैं वाइंड अप करा। इस वास्ते कोशिश करके जरा जानवर 10 रख के नाल ज़राअत ते फोकस दे लो कि मेरे को खुराक घर दी हो जाए और वो बंदा इंशाअल्लाह अल्लाह दे हुक्म नाल कामयाब। असीं जी तकरीबन तुहानूं दस रहे हुण साडा फोकस पहले ते सी जी ब्रीड इकट्ठी करना, जानवर इकट्ठे करना। ब्रीड साडे कोल जी अलहमदुलिल्लाह तकरीबन 2-3 घरां दी ब्रीड हो गई है। पीरजादा साहब ने उन्होंने घर की ब्रीड है, मतलब किसान साहब ने शेर मोहम्मद लाइफ स्टॉक वाले उन्होंने घर की ब्रीड है। ब्रीड असां इकट्ठी की है, फार्म जिसे मुकम्मल किया है, कोई वर्कर अपनी मर्जी के आते हैं, टीम बने आ।
ਹੁਣ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਇਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਸਾਡਾ ਹੁਣ ਪੇ ਜਿਹੜਾ ਫੋਕਸ ਹੈ ਉਹ ਜ਼ਰਾਅਤ ਤੇ ਨਾਲ ਸਾਡਾ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਤਾਂ ਕਿ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਖਰਚੇ ਨੂੰ ਕੰਟਰੋਲ ਕੀਤਾ ਜਾ ਸਰ ਸਕੇ। ਜੀ ਸਾਲ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਫਾਰਮ ਦੀ ਬਰੀਡ ਹੈ ਉਹਦਾ ਬਿਜ਼ਨਸ ਸਾਲਾਨਾ ਕੁਰਬਾਨੀ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਉਹ ਕਿੰਨਾ ਕਰ ਲੈਂਦੇ ਜੀ? ਜੀ ਸਾਲ ਦੇ ਤਕਰੀਬਨ ਤੁਸੀਂ ਸਾਡੇ ਦੇਖੇ ਹੋਣੇ ਨੇ ਤਕਰੀਬਨ 25 ਤੋਂ 30 ਬੱਕਰੇ ਆ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਸਾਲ ਦੇ। ਪੱਠਾਂ ਵਿੱਚ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ ਲੇਕਿਨ ਪੱਠਾਂ ਸਾਡੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਹੈ ਕਿ ਰੱਖੀਆਂ ਜਾਣ ਤੇ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਲਓ ਐਵਰੇਜ ਬੱਕਰਾ ਤਕਰੀਬਨ 60-70 ਹਜ਼ਾਰ ਦਾ, ਲੱਖ ਪਲੱਸ ਵੀ ਚਲਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਕੋਈ 60 ਔਰ ਤੇ ਵੀ ਆ ਇੱਕ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਟਾਈਮ ਦੇ ਅੰਦਰ ਇਸ ਟਾਈਮ ਬੱਕਰੀ ਦੇ ਉੱਪਰ ਖਰਚਾ ਕੀ ਆ ਰਿਹਾ ਹੈ? ਤਕਰੀਬਨ ਜੀ ਅਸੀਂ ਫਿਲ ਵਕਤ ਕੋਈ ਚੀਜ਼ਾਂ ਜ਼ਿਆਦਾਤਰ ਅਸੀਂ ਪਰਚੇਜ਼ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਬਾਹਰੋਂ ਖਰੀਦ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਸਾਡਾ ਤਕਰੀਬਨ ਜੀ ਖਰਚਾ 150 ਤੋਂ 200 ਦੇ ਦਰਮਿਆਨ ਚੱਲ ਰਿਹਾ। ਅੱਛਾ ਸਰ ਜੀ, ਤੁਸੀਂ ਕਿਹਾ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਅਟੈਚ ਇਸ ਫਾਰਮ ਦੇ ਨਾਲ ਅਸਲ ਓਨਰ ਜਿਹੜੇ ਇਸ ਫਾਰਮ ਦੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਤਾਰੁਫ ਕਰਵਾਓ ਔਰ ਅਸੀਂ ਵੀਵਰ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਵੀ ਚੰਦ ਗੱਲਾਂ ਰੱਖ ਸਕੀਏ। ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਜੀ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਉਹ ਸਾਡੇ ਭਾਈ ਨੇ, ਮੇਰੇ मोहतरम ਨੇ, ਹਮਜ਼ਾ ਭਾਈ ਨੇ ਔਰ ਫਾਇਕ ਭਾਈ ਨੇ। ਅਸੀਂ ਜੀ ਇਹ ਤਿੰਨ ਬੰਦੇ ਇੱਕ ਟੀਮ ਵਰਕ ਅਸੀਂ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਟੀਮ ਦਾ ਹਿੱਸਾ ਹਾਂ ਤਿੰਨੇ ਔਰ ਅਸੀਂ ਇਸ ਨੂੰ ਰਨ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਕੋਈ ਨਵਾਂ ਬੰਦਾ ਇਸ ਫਾਰਮਿੰਗ ਨੂੰ ਸਟਾਰਟ ਕਰਨਾ ਚਾਹੇ ਤੇ ਤੁਹਾਡਾ ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ ਕੀ ਮਸ਼ਵਰਾ ਹੈ? ਜੀ ਬੜਾ ਜ਼ਬਰਦਸਤ ਤੁਹਾਡਾ ਸਵਾਲ ਹੈ, ਮੈਨੂੰ ਬੜਾ ਪਸੰਦ ਆਇਆ ਤੁਹਾਡਾ ਇਹ ਸਵਾਲ। ਅੱਛਾ, ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਨਾ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਨਵਾਂ ਸਟਾਰਟ ਲੈਂਦਾ ਉਹ ਹੱਦ ਮੇਰਾ ਰਿਕੁਐਸਟ ਹੈ ਜੀ ਕਿ 5 ਬੱਕਰੀਆਂ ਬਹੁਤ ਨੇ, ਖਰਚਾ ਵੀ ਉਹਦਾ ਚੁੱਕਣਾ, ਫਿਰ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਅਗਰ ਉਹ ਮਾਡਲਿੰਗ ਬੱਕਰੇ ਦੀ ਕਰ ਲਵੇ, ਆਪਣੇ ਘਰ ਦੇ ਨਹੀਂ ਪਰਚੇਜ਼ ਕਰ ਲਵੇ ਤਾਂ ਕਿ ਉਹਦੀ ਦਿਲ ਲੱਗੀ ਬਣੀ ਰਵੇ। ਸਹੀ ਹੈ। ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਅਗਰ ਉਹ ਇਸ ਹਿਸਾਬ ਦੇ ਬੱਕਰੇ ਖਰੀਦ ਰਵੇ ਕਿ ਯਾਰ ਮੈਨੂੰ ਹਰ ਮਹੀਨੇ ਵੀ ਇੱਕ ਸੇਲ ਕਰਕੇ ਕਿਚਨ ਬੱਚਿਆਂ ਦਾ ਚਲਾਣਾ ਪਵੇ ਨਾ, ਉਹ ਬੜਾ ਜ਼ਬਰਦਸਤ। ਹੁਣ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਫਾਰਮ ਦੇ ਓਨਰ ਫਾਇਕ ਭਾई मौजूद ने। अस्सलाम वालेकुम सर जी। जी वालेकुम सलाम जी। सर क्या हाल चाल है? अल्लाह का शुक्र, आप सुनाएं। अल्हम्दुलिल्लाह सर, बहुत शुक्रिया, आपने कीमती टाइम हमें दिया। सर सबसे पहले मेरे व्यूअर्स को बताइएगा गोट फार्मिंग आसान लफ्ज़ों में कैसा बिजनेस है? सर बाबरकत काम है, अल्लाह पाक की बड़ी रहमत है इसमें, और एज ए बिजनेस भी इसको ऑप्ट किया जाए तो बहुत अच्छा। सर आपकी एंट्री इसमें किस पॉइंट ऑफ व्यू से हुई थी? उस वक्त क्या सोच थी और आज एक टाइम गुजारने के बाद आज क्या सोच रहे हैं इस फार्मिंग के हवाले से? बेसिकली जी हमने इसको एज ए शौक शुरू किया था। ये जितना सेटअप आप देख रहे हैं ये ऐसे नहीं था पहले। सिर्फ ये जो बैक साइड वाले आपको शेड नज़र आ रहे हैं ये थे, फिर आहिस्ता आहिस्ता ब्रीड बढ़ी, कुछ हमने ब्रीड में चेंजेस की, फिर हम इवेंचुअली मक्खी चीने पे स्विच हुए और अब इसको इंशाल्लाह हम एज ए बिजनेस मॉडल। अच्छा सर जी, मेरा एक बड़ा टेक्निकल क्वेश्चन है कि बहुत से लोग अंबरसरी पे फोकस रखते हैं, आपका ज़्यादा वर्किंग आपकी इस पे मक्खी चीनी पे है। इन दोनों ब्रीड्स में आखिर क्या तवाज़न है? आप इसको क्यों ज़्यादा आपने इसको अडॉप्ट किया? इस पे वर्किंग ज़्यादा करने की वजह क्या है? पता नहीं जी, अपनी अपनी चॉइस है। जो अमृतसरी है वो ऑलरेडी माशाल्लाह बड़ी डेवलप्ड ब्रीड है जी। और मक्खी चीने में मेरा ज़ाती ख्याल है, बाकी आप भी देखें कि अगर आप जब मार्केट में जाते हैं जानवर खरीदने, बकरा अपनी कुर्बानी के लिए, जी सबसे पहले आपकी नज़र टिकती है जी सफ़ेद पे और अबलक पे। बिल्कुल ठीक है जी। उसके बाद आपको मक्खी चीना आंख को भाता है। जी बिल्कुल, ये ऐसी खूबसूरत ब्रीड है। हाँ जी। ठीक है। जो अमृतसरी है और नागरी है वो एक बहुत शो क्लास ब्रीड है। आप नोट करें, आप तो बहुत सारे व्लॉग्स करते रहते हैं जी। उसमें आपने देखा होगा कि जितने भी ये कंपटीशन होते हैं वेट गेन के, जी उसमें सारे अमृतसरी बकरे होते हैं, वही ज़्यादातर जाते हैं। तो ये ज़रा मार्केट की ब्रीड है जी। सही। तो आपने सोचा कि हम उस ब्रीड पे काम करें जिसमें सेलिंग स्ट्रेटजीज भी आसान हो, हर बंदे के समझ में आ जाने वाली ब्रीड हो। ऐसे ही। अच्छा सर, अब फ्यूचर आप अपनी फार्मिंग का स्ट्रेटजी आप फ्यूचर में, क्योंकि बंदा जैसे जैसे किसी चीज़ में वर्किंग करता है वो स्टेप बाय स्टेप अपग्रेड होने की तरफ जाता है। अब आपका नेक्स्ट प्लान क्या है? कहाँ तक लेके जाएंगे, या कि आपने अपनी एक लिमिट को अचीव कर लिया है, बस यहीं पे रहना है? नहीं जी, नेक्स्ट प्लान मैं आपको बता देता हूँ, बल्कि एक बंदा मिसिंग है जी, बहुत इंपॉर्टेंट, हमजा भाई, जो इस सारे शौक को, मतलब मुझे भी शौक करवाने वाले बंदे हैं। मुझे तो बेसिकली घोड़ों का और बस 2-4 बकरियां, दैट्स इट। सही। तो कल ही हमजा भाई से डिस्कशन हो रही थी, वो कहते जी हम इस मॉडल पे नेक्स्ट काम करेंगे कि हमारे पास हमारे घर का जो बच्चा जब 2 दांत हो तो वो कम से कम 80 kg वेट पे खड़ा हो। सही। 80 से 100 kg। ठीक है। इस पे अब हम फोकस करेंगे कि हमारा कुर्बानी में खूबसूरत जानवर तैयार हो, ज्यादा मीट पे फोकस करेंगे। बहुत से दोस्त हैं, बड़े हमारे मोहतरम अहबाब हैं जो इसकी मिल्किंग लाइन पे भी काम कर रहे हैं, डेयरी पे भी कर रहे हैं, लेकिन हमारा फोकस मीट होगा जी। सही। मीट होगा, ब्यूटी होगी। सर फीड एक बड़ा मसला होता है कि ट्रेडिशनल फार्मिंग में लोग समझ नहीं पाते कि बकरियों को फीड कैसे क्या देनी है और कैसे देनी है। तो आपकी अब तक की वर्किंग क्या कहती है कि बकरी की साइकी किस तरह की फीड को अडॉप्ट करती है, किस फीड पे ग्रोथ करती है और कौन सी फीड इसके लिए मुज़र है? हमने जितने अपना एक्सपीरियंस हम शेयर कर देते हैं। जी बिल्कुल। हमारा आज तक ड्राई मैटर्स में बेस्ट रहा है जी अल्फा लूसन।
खुश्क लूसन जो है, इससे ऊपर हमें आज तक किसी चीज़ का रिजल्ट नहीं मिला। बिल्कुल। हमने पीनट है भी, जिसको मूंगफली का भूसा कहते मूंगफली हैं का भूसा। जी, वो भी इस्तेमाल की है, लेकिन हमारा बेस्ट आउटकम जो है इस पे आई है जी, ड्राई अल्फा अल्फा पे। इसके साथ हम बैलेंस डाइट करने की कोशिश करते हैं जहाँ तक कर सकें। वैसे तो बहुत मुश्किल होता है ऑप्टिमम लेवल तक आपको इस जानवर को लेके जाना, लेकिन हम फिर भी कोशिश करते हैं कि साथ जो वंडा है इसका मिक्स राशन है, उसमें बहुत सारी चीज़ें ऐड होती हैं, मिनरल मिक्सर्स आते हैं, टॉक्सिन बाइंडर्स आते हैं। सही। सर मुन्ना भाई ने ना पहले एक चीज़ तो डिस्कस की हमने इनसे कि लोग क्यों भागते हैं। एक तो लोगों का इस फार्मिंग में इंटरेस्ट ना, पहले इसको टाइम ना देना, लेकिन बहुत दफ़ा देखा जाता है कि मोर्टेलिटी एक बड़ा इशू होता है जो फार्मर को ना डिसएग्री कर देता है, डिसहार्ड कर देता है, भाग जाते हैं। तो मोर्टेलिटी की मेन रीजंस भी क्या फीडिंग है? मोर्टेलिटी में जी सबसे बड़ी रीज़न जो बच्चों की मोर्टेलिटी में अगर जी हम जी, बात बच्चों करें, की ज़्यादा मोर्टेलिटी, वो डायरिया है जी। डायरिया। क्यों जी? डायरिया मेन रीज़न है। इस बार हमने इस मॉडल पे भी काम किया है, आप बाद में ये सेक्शन दिखाइएगा बच्चों वाला। इनको हम लेके आए वीनिंग पे, फीडर से दूध पिलाने पे। अच्छा। उसमें मुन्ना भाई का बड़ा तजर्बा हमें काम आया। जी जी, माशाल्लाह। उसमें ऐसे इन्होंने गाइड किया जी कि बच्चे को देखें, आपको नहीं पता कि बकरी के पास कितना दूध है। एक बार आपने उसको मेजर कर लिया, नेक्स्ट टाइम को मौसम में चेंज आई, को बकरी के अपने टेम्परामेंट में चेंज आई, वो दूध कम ज़्यादा कर जाएगी। हम दूध निकाल लेते हैं सारी बकरियों का, अच्छा अच्छा। और उसके बाद जितनी क्वांटिटी उसके बॉडी वेट के हिसाब से बच्चे को चाहिए होती है वो हम उसको पिला देते हैं फीडर के थ्रू। जी सर। अब उनकी अटैचमेंट आप एक, मैंने कुछ वीडियोस मैंने भी अपलोड किए हैं, जी जी, उसमें आप देखें कि मुन्ना भाई के साथ ऐसे अटैच हैं जैसे एक बच्चा अपनी माँ के साथ अटैच होता है। हाँ जी, अपनी माँ को नहीं पहचानते ये। जी सर, विवाद यही बात ना मुन्ना भाई से हम डिटेल से पूछना चाहेंगे ताकि बहुत सारे पंजाबी भाइयों को भी अच्छी तरह इस फार्मिंग की, इस गोर की, जिसको कहते हैं ना गोर दी गल असल, जिसकी समझ आ सके। जी जी बिल्कुल जी सर, बिल्कुल। अच्छा मुन्ना भाई, बकरी फार्मर ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਨਾ ਬੱਕਰੀਆਂ ਪਾਲਣ ਵਾਲੇ ਅਮੂਮਨ ਲੋਕ, ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤੁਸੀਂ ਪਹਿਲੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਇੱਕ ਤੇ ਵਜ੍ਹਾ ਹੈ ਕਿ ਲੋਕ ਤਵੱਜੋ ਨਹੀਂ ਦਿੰਦੇ, ਲੇਕਿਨ ਲੋਕਾਂ ਦਾ ਇਸ ਫਾਰਮਿੰਗ ਨੂੰ ਛੱਡ ਜਾਣ ਦੀ ਇੱਕ ਵਜ੍ਹਾ ਹੁੰਦੀ ਆ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕੋਲੋਂ ਮੋਰਟੈਲਿਟੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਨਾ ਕੰਟਰੋਲ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ। ਜਿਹੜੇ ਬੱਚੇ ਪੈਦਾ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਨਾ, ਉਹ ਜਾਂ ਤੇ ਪੈਦਾ ਹੋਏ ਡੈਡ ਪੈਦਾ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਜਾਂ ਆਫਟਰ ਬਰੀਡ ਤਕਰੀਬਨ 1 ਹਫ਼ਤੇ 1.5 ਹਫ਼ਤੇ ਦੇ ਅੰਦਰ ਬੱਚਾ ਮਰ ਜਾਂਦਾ। ਇਹਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਕੀ ਹੁੰਦੀ ਆ ਔਰ ਇਹਦਾ ਹੱਲ ਕੀ ਹੈ? ਇਸ ਦਾ ਹਾਲ ਵੇਖੋ ਜੀ, ਜਦੋਂ ਬੱਚਾ ਪੈਦਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਨਾ, ਮੈਂ ਸਮਝਦਾ ਕਿ ਸ਼ਾਇਦ ਉਹਦੇ ਚੋਂ 20% ਬਿਮਾਰੀ ਹੋਵੇ ਦੀ ਮਾਂ ਦੀ, 80% ਉਹ ਤਕਰੀਬਨ ਕਲੀਅਰ ਆਇਆ। ਹੁਣ ਬਿਮਾਰੀ ਤੁਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਕਾਹਦੀ ਦੀ ਦਿੱਤੀ, ਆਪਣੀ ਖੁਰਾਕ ਦੀ ਔਰ ਆਪਣੇ ਮਾਹੌਲ ਦੀ। ਇਹਨਾਂ ਉਸ ਦੇ ਦੌਰਾਨ ਕਿਉਂਕਿ ਬਿਮਾਰੀਆਂ ਦੋ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ, ਇੱਕ ਖੁਰਾਕ ਦੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਔਰ ਇੱਕ ਮਾਹੌਲ ਦਾ, ਇੱਕ ਤੁਹਾਡੀ ਰੈਸ਼ ਦੀ ਹੁੰਦੀ। ਬੜੀ ਜ਼ਬਰਦਸਤ। ਠੀਕ ਹੈ, ਦੋ ਬਿਮਾਰੀਆਂ ਇਹਨਾਂ ਦੋਵਾਂ ਨੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਬੱਚਾ ਤੇ ਬਿਲਕੁਲ ਪਾਕ ਪੈਦਾ ਹੋ ਗਿਆ। ਹਾਏ ਹਾਏ, ਠੀਕ ਹੈ। ਹਾਂ, ਹੁਣ ਉਹ ਬਿਮਾਰੀਆਂ ਤੁਸੀਂ ਖੁਦ ਲਾਣੀਆਂ ਨੇ। ਹੁਣ ਖੁਰਾਕ ਦੀ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਖੁਦ ਲਾਣੀ, ਹੁਣ ਮਾਹੌਲ ਦੀ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਖੁਦ ਲਾਣੀ। ਉਹਦੀ ਰੈਸ਼ ਕੈਸੀ ਤੁਸੀਂ ਬਣਾਉਂਦੇ ਹੋ, ਉਸ ਨੂੰ ਖੁਰਾਕ ਕੀ ਦਿੰਦੇ ਹੋ। ਖੁਰਾਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੀ ਸਾਡਾ ਜਿਹੜਾ ਫਾਰਮ ਦਾ ਤਰੀਕਾਕਾਰ ਹੈ, ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ, ਇਹ ਨਹੀਂ ਕਿ ਅਸੀਂ ਨੁਕਸਾਨ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ, ਨੁਕਸਾਨ ਕੀਤੇ ਨੇ ਅਸਾਂ ਵੀ, ਬੱਚੇ ਜ਼ਾਇਆ ਹੋਏ ਨੇ, ਲੇਕਿਨ ਤਾਂ ਹੀ ਇਹ ਚੀਜ਼ ਸਿੱਖੀ ਹੈ। ਬਿਲਕੁਲ। ਸ਼ਾਇਦ ਡਾਇਰੈਕਟ ਅਸੀਂ ਵੀ ਨਾ ਸਿੱਖ ਪਾਉਂਦੇ। ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਅਸੀਂ ਜਦ ਬੱਚਾ ਜੀ ਪੈਦਾ ਹੁੰਦਾ ਪਹਿਲੇ ਡੇ 1 ਤੋਂ ਅਸੀਂ ਚੁੱਕ ਕੇ ਮਾਂ ਤੋਂ ਅਲੱਗਾ ਕਰ ਦਈਦਾ, ਤਾਂ ਕਿ ਮਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਰਸ ਖਤਮ ਹੋ ਜਾਏ ਤੇ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਮਾਂ ਦੀ ਰਸ ਖਤਮ ਹੋ ਜਾਏ। ਮਾਂ ਦੀ ਵੀ ਗਰੋਥ ਸਹੀ ਹੈ, ਬਰਾਬਰ ਹੋਵੇ। ਉਹਨੇ ਨਹੀਂ ਟੈਨਸ਼ਨ ਕਿ ਮੈਂ ਸ਼ਾਮ ਹੋ ਗਈ, ਬਾਰੀ ਦੇ ਨੇੜੇ ਲੱਗਾ, ਬੱਚਾ ਦੁੱਧ ਪੀਣ ਆ ਰਿਹਾ ਜਾਂ ਨਹੀਂ, ਉਹ ਵੀ ਆਪਣੀ ਰਸ ਖਤਮ ਕਰੇ, ਆਪਣਾ ਇਨਟੇਕ ਅੱਛੀ ਖਾਣ ਪੀਣ ਬਰਾਬਰ ਕਰੇ। ਬੱਚੇ ਜੀ ਪਹਿਲੇ ਦਿਨ ਤੋਂ ਅਸੀਂ ਉਹਦਾ ਰੋਜ਼ਾਨਾ ਸੀ, ਅਸੀਂ ਉਹਦਾ ਪਹਿਲੇ ਦਿਨ ਤੋਂ ਅਸੀਂ ਵਜ਼ਨ ਕਰਨੇ ਆ, 15 ਦਿਨ ਬਾਅਦ, ਮਹੀਨੇ ਬਾਅਦ ਦੁਬਾਰਾ ਵਜ਼ਨ ਕਰਨੇ ਆ, ਪਰ kg ਤੇ 100 ml ਦੁੱਧ। ਸਹੀ। ਇਸ ਦੀ ਪਿਲਾਣ ਦੀ ਰੀਜ਼ਨ ਕੀ ਹੈ ਕਿ ਬਾਅਦ ਕਦ ਹਵਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਮੀ ਆ ਗਈ, 100 ਕਿਲੋਮੀਟਰ ਬਾਰਿਸ਼ ਹੋ ਗਈ, ਹਵਾ 'ਚ ਨਮੀ ਆ ਗਈ, ਬੱਕਰੀ ਹੇਠ ਦੁੱਧ ਕੰਮ ਹੋ ਗਿਆ। ਬੱਕਰੀ ਕਿਧਰੇ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਹੋ ਗਈ, ਕਿਸੇ ਜਾਨਵਰ ਨੇ ਖਾਣ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤਾ, ਬੱਕਰੀ ਹੇਠ ਦੁੱਧ ਕੰਮ ਹੋ ਗਿਆ। ਬੱਕਰੀ ਦੀ ਪਸੰਦ ਦੀ ਅਸਾਂ ਕੋਈ ਚੀਜ਼ ਪਾ ਦਿੱਤੀ ਜਾਂ ਵੰਡਾ ਇਕੱਠਾ ਉਹਦੇ ਮੂੰਹ ਅੱਗੇ ਡਿੱਗ ਪਿਆ, ਉਹਨੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਇਨਟੇਕ ਕਰ ਲਈ, ਦੁੱਧ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੋ ਗਿਆ। ਹੁਣ ਥਣਾ 'ਚ ਸਾਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਲੱਗਾ, ਪਿਲਾ ਦਿਓ ਜੀ, ਇਹ ਮਾਂ ਦਾ ਹੀ ਦੁੱਧ ਪਿਲਾਣਾ ਇਹਨਾਂ। ਉਹ ਇੱਕ ਦਿਨ ਉਹਨੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਪੀ ਲਿਆ, ਇੱਕ ਦਿਨ ਘੱਟ ਪੀ ਲਿਆ, ਇੱਕ ਦਿਨ ਭੁੱਖਾ ਰਹਿ ਗਿਆ, ਇੱਕ ਦਿਨ ਆਫਰ ਗਿਆ। ਉਹ ਸਭ ਤੋਂ ਜਿਹੜੀ ਵੱਡੀ ਬੱਚੇ ਦੀ ਮੋਰਟੈਲਿਟੀ ਹੈ ਜੀ, ਡਾਇਰੀਆ ਹੈ। ਤਕਰੀਬਨ ਗੋਡ ਫਾਰਮਰ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਮੰਨਣ ਦੇ ਕਿ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲੀ ਬੱਚੇ ਦੀ ਬਿਮਾਰੀ ਡਾਇਰੀਆ, ਜਿਹਨੂੰ ਡੱਕਣ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ। 24 ਉਹਦੇ ਰੀਜ਼ਨ ਇੱਕ ਮਾਹੌਲ ਅਤੇ ਦੂਜਾ ਫੀਡ ਬਸ। ਉਹਨੂੰ ਤੁਸੀਂ 100 ml ਪਰ kg ਤੇ ਦੁੱਧ ਦੇਣਾ ਜਾਣਾ, ਤਕਰੀਬਨ 10 kg ਤੱਕ ਤੁਸੀਂ ਉਹਦਾ 1 ਕਿਲੋ ਕਰ ਦੇਣਾ। ਆਸਤਾ ਆਸਤਾ ਤੁਸੀਂ ਉਸ ਦਾ ਦੁੱਧ ਜ਼ਿਆਦਾ ਨਾਲ ਵਧਾਉਂਦੇ ਜਾਓ, ਤਕਰੀਬਨ 21 ਦਿਨ 22 ਦਿਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਬੱਚਾ ਮਜ਼ਬੂਤ ਹੋ ਜਾਂਦਾ। ਸਹੀ, ਉਹਦੀ ਹੋਜਰੀ ਮਜ਼ਬੂਤ ਹੋ ਜਾਂਦੀ। ਮੁੰਨਾ ਭਾਈ ਬੜੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ, ਸਾਨੂੰ ਬੜੀ ਖੁਸ਼ੀ ਹੋਈ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਮਿਲ ਕੇ, ਤੇ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਨੂੰ ਅਸੀਂ, ਮੇਰਾ ਖਿਆਲ ਹੈ ਕਿ ਬਹੁਤ ਕਮ ਟਾਈਮ ਦੇ ਸਕੇ हैं, क्योंकि माशाल्लाह मुन्ना भाई एक बहुत बड़ी हिस्ट्री रखते हैं, एक अच्छा तजर्बा रखते हैं, एक बहुत खुली किताब है गोड फार्मिंग पर। मुन्ना भाई, अगर कोई बंदा मजीद कुछ सीखना चाहे तो अपना प्लेटफार्म भी वादे कर दें ताकि लोग वहाँ से सीख सकें आपसे। जी, सोशल ਦੇ ਉੱਤੇ YouTube Facebook हर ਦੇ ਉੱਤੇ पेंडू गोट फार्म ਦੇ ਨਾਮ ਤੋਂ ਮੇਰਾ पेज वगैरह बने हैं।
ਸਹੀ ਤਕਰੀਬਨ ਜੀ WhatsApp ਦੇ ਉੱਤੇ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਕੰਮ ਸ਼ਾਮੀ ਨਾਲ ਖੁਦ ਕਰੀਦਾ ਜੀ, ਹੈ ਜੀ, ਸ਼ਾਇਦ ਸ਼ਾਮ ਨੂੰ 1 ਘੰਟਾ ਜਵਾਬ ਸਵਾਲ ਕਰ ਲਈਦੇ ਨੇ ਬਾਕੀ ਜੀ 24 घंटे नंबर आने नंबर 0324 58 181। विवद अगर आपने गोट फार्मिंग सीखनी है तो अभी जाएं मुन्ना गोट फार्म को सब्सक्राइब करें डेली का काम देखें अपना होमवर्क अच्छी तरह करें। अगर आप किसी भी काम को शुरू करना चाहते हैं तो उससे पहले जांच पड़ताल तहकीक तस्दीक करना आपका अखलाकी फ़र्ज़ है। और जब आप समझ लें कि मैंने बहुत कुछ हासिल कर लिया है फिर आप इन्वेस्टमेंट करें, अल्लाह पे यकीन रखें, भरोसा करें और काम का आगाज़ करें। अपने मेज़बान हाफिज़ काम को दें इजाज़त। इंशाल्लाह दोबारा मिलेंगे नई अच्छी और इन्फॉर्मेटिव वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह ने के बान।